بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے، الرحمن الرحیم جو رحمان اور رحیم ہے. سامعین کرام، میں نے آپ کے سامنے اللہ سبحانہ تعالی کی صفت جو رحمان اور رحیم ہے مثالوں کے ذریعے اس کی وضاحت کی. آج میں آپ کے سامنے اس کی کچھ صورتیں، کچھ شکلیں کہ اللہ سبحانہ تعالی رحمان اور رحیم ہے تو ہمارے ساتھ اس دنیا کے اندر کیا رحمتیں کی ہیں، کیا رحم و کرم کا معاملہ فرمایا ہے، اس کی شکلیں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمارا اس دنیا کے اندر آنا، انسان کی تخلیق ہی اللہ کا ہم انسانوں پر سب سے بڑا رحم ہے. عدم سے وجود میں لانا اللہ سبحانہ تعالی نے ہم پر احسان کیا ہے. سورہ دہر کے اندر اللہ سبحانہ تعالی فرماتا ہے هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کہ تحقیق کی ہر ایک انسان پر ایک وقت ایسا آ چکا ہے جو کچھ نہیں تھا. تو ہم کچھ نہیں تھے، کچھ نہیں تھے، کچھ سے کچھ بنایا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی کا بڑا رحم ہے. اللہ فرماتا ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان، رحمان وہ ہے جس نے ہمیں قرآن پڑھنا سکھایا. خلق الانسان، انسان کو پیدا کیا. ہماری تخلیق اللہ سبحانہ تعالی کا ہمارے اوپر بہت بڑا رحم ہے. اسی طریقے سے نبیوں اور رسولوں کا انسانوں کے درمیان بھیجا جانا، یہ بھی اللہ سبحانہ تعالی کا بڑا رحم ہے. اللہ سبحانہ تعالی ارشاد فرماتا ہے یا قال یا قوم ارائیتم ان کنت علی بینۃ من ربی وآتانی رحمۃ من عندہ. اللہ سبحانہ تعالی نے نبیوں اور رسولوں کا جو سلسلہ انسانوں کے اندر بھیجا، شروع کیا، یہ انسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے، انسانوں کی بھلائی کے لیے. تو ہمیں راہ راست پر لانے والے نبی اور رسول جو آئے وہ بھی اللہ سبحانہ تعالی کے ہمارے اوپر رحم ہیں، احسانات ہیں. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے درمیان بھیجا جانا، یہ بھی اللہ سبحانہ تعالی کا رحم ہے. اللہ سبحانہ تعالی کی رحمت ہے. اللہ سبحانہ تعالی فرماتا ہے وما ارسلناك الا رحمة للعالمين، کہ ہم نے آپ کو پوری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. آپ کا رحم و کرم کا نتیجہ ہے کہ آج جو پوری دنیا آپ کے متبع ہے، آپ کے نقش قدم پر چل رہی ہے، اس دنیا کے اندر جو بھی مسلمان ہیں، یہ اللہ سبحانہ تعالی کا رحم کا نتیجہ ہے کہ اس نے آخری نبی کی شکل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، جس سے ہمیں بگڑے ہوئے راستوں کو ترک کر کے، ضلالت کے راستوں کو چھوڑ کر کے،
हिदायत के रास्ते पर ले आया और पूरी दुनिया तक जब भी जब तक मुसलमान रहेंगे इसी नहश पर इसी तरीके पर बरकरार रहेंगे। तो आपका हमारे दरमियान आखिरी नबी बनाकर भेजा जाना ये भी अल्लाह सुबहानहु ताला का बहुत बड़ा रहम है, बहुत बड़ा करम है। इसी तरीके से कुरान का नुजूल भी हमारे दरमियान रहमत है। अल्लाह सुबहानहु ताला फरमाता है وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ कि हमने तुम्हारे ऊपर एक ऐसी किताब नाजिल की जो हर एक चीज को खोल खोल कर बयान कर देती है, वह हुदा और वो हमारे लिए हिदायत है, वह रहमा और हमारे लिए रहमत है, वह बुशरा लिलमुस्लिमीन और तमाम मुसलमानों के लिए, तमाम ईमान लाने वालों के लिए खुशखबरी देने वाली है। तो पता ये चला कि कुरान का नुजूल भी हमारे और आपके लिए बाएसे रहमत है। इसी तरीके से हमारा मुसलमान होना भी ये भी बाएसे रहमत है। अल्लाह सुबहानहु ताला ने हमें और आपको मुसलमान बनाया, मुसलमानों की बस्ती में, मुसलमानों की आबादी में, मुसलमान घरों में हमारी और आपकी विलादत की, पैदाइश की, ये भी अल्लाह सुबहानहु ताला का बहुत बड़ी रहमत है। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कुल्लु मौलूदिन युलदु अलल फितरह, दुनिया का हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है लेकिन उसके वालिदैन, उसके गार्जियन उसे यहूदी या नसरानी बना देते हैं। अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है, बहुत बड़ा करम है कि हमें ऐसे घरानों से दूर रखा, ऐसे बस्तियों से दूर रखा, ऐसी आबादियों से दूर रखा जो अल्लाह को मानते नहीं थे। अल्लाह सुभान व तआला ने हमारी पैदाइश ऐसे घरों में की जो अल्लाह को मानते थे, जो रसूल पर ईमान लाते थे, जिनका मजहब इस्लाम था। तो ये हमारा और आपका मुसलमान होना भी अल्लाह सुबहानहु ताला की बहुत बड़ी रहमत है। इसी तरीके से अल्लाह सुबहानहु ताला का आखिरी पहर में अपने बंदों के लिए आवाज लगाना कि वो अपने बंदों को माफ करेगा, ये भी हमारे लिए रहमत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अल्लाह सुबहानहु ताला आखिरी पहर में आसमान दुनिया पर तशरीफ लाता है और अपने फरिश्तों के जरिए निदा लगवाता है, आवाज लगवाता है कि है कोई मांगने वाला, है कोई फरियाद करने वाला, है कोई शिफा मांगने वाला, है कोई अपनी जरूरतों को तकमील कराने वाला जिसकी मैं फरियाद को पूरा करूं, जिनकी मैं दुआओं को सुनूं। अल्लाह सुभान व तआला आखिरी पहर में अपने बंदों की दुआओं को, उनकी हाजात को, उनकी जरूरियात को पूरा करता है। यह अल्लाह सुबहानहु ताला का रहम है कि अल्लाह सुबहानहु ताला अपने बंदों से किस कदर शफीक है, अपने बंदों से किस कदर रहम करता है, रहमत का मामला फरमाता है कि वो खुद आसमान दुनिया में रात के आखिरी पहर पर तशरीफ लाता है ताकि जो बंदे, जो उसके मानने वाले आखिरी पहर में अपने हाथों को उठाए हुए उसके दरबार में मौजूद हैं और निगाहें अपने रब की तरफ मरकूज किए हुए हैं ताकि ऐसे बंदों की दुआओं को मेरा परवरदिगार सुने और उनकी फरियाद को, उनकी दुआओं को कबूल फरमाए और उनकी जरूरियात की तकमील करे। ये अल्लाह सुबहानहु ताला का बहुत बड़ा रहम है। इसी तरीके से अल्लाह सुबहानहु ताला का अपने मखलूक से करीब होना भी अल्लाह सुबहानहु ताला का बहुत बड़ा करम और बहुत बड़ा एहसान है। इसी तरीके से अल्लाह सुबहानहु ताला अपने नेक बंदों का तस्किरा फरिश्तों के दरमियान करता है, ये भी अल्लाह सुबहानहु ताला का बहुत बड़ा एहसान है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं यबना आदम
इन ذكرتني في نفسك ذكرتك في نفسك। अगर बंदा अल्लाह सुबहानहु तआला को अपने दिल में याद करता है, अल्लाह सुबहानहु तआला ऐसे बंदे को अपने दिल में याद करता है। और अगर बंदा अपने परवरदिगार को एक मजमा में, एक जमात में, लोगों की हुजूम में याद करता है, अल्लाह सुबहानहु तआला ऐसे बंदों को अपने फरिश्तों के हुजूम में, फरिश्तों की अक्सरियत में अपने बंदे को याद फरमाता है। इसी तरीके से अल्लाह सुबहानहु तआला पर अपने बंदे को, अपने बंदे से करीब होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर कोई एक हाथ अपने बंदे से करीब होता है, बंदा अपने बंदे से एक हाथ करीब होता है। मेरे भाइयों, आपका क्या ख्याल है कि अल्लाह सुबहानहु तआला हमें और आपको याद करे, क्या हमारे नामों से हमें याद करता होगा? हाँ, अल्लाह सुबहानहु तआला फरिश्तों के दरमियान हमारे नामों से हमें याद करता है। शर्त यह है कि हम अल्लाह से जुड़े, अल्लाह से याद करें। इसी तरीके से तकलीफ पर, मुसीबतों पर सब्र करना भी, ये भी अल्लाह सुबहानहु तआला की बहुत बड़ी रहमत है, बहुत बड़ा एहसान है। इसी तरीके से तौबा करने वाले, अल्लाह रब्बुल आलमीन से माफ़ी मांगने वाले भी अल्लाह सुबहानहु तआला के रहम व करम के खास नमूने होते हैं, जो अल्लाह सुबहानहु तआला से तौबा करते हैं, इस्तग़फार करते हैं। अल्लाह सुबहानहु तआला ऐसे बंदों को खूब माफ करता है और अपनी रहमत, जो नबी, जो अल्लाह सुबहानहु तआला फरमाता है, इन्ना रहमती वसअत कुल्ल शैई, कि मेरी रहमत तमाम चीज़ों को मुहित है। अल्लाह सुबहानहु तआला की रहमत ऐसे बंदों के लिए गालिब आ जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि कल क़यामत के दिन अगर कोई इंसान, कोई मुसलमान ज़मीन और आसमान के बराबर गुनाह लेकर रब के दरबार में हाजिर होगा, अल्लाह से तौबा करते हुए, अल्लाह से मुआफ़ी मांगते हुए, तो अल्लाह सुबहानहु तआला उससे ज्यादा रहमत और बख्श लेकर अपने बंदे के दरमियान हाजिर होगा। यानी हमारे गुनाह जमीन और आसमान के बराबर हैं, अगर हम अल्लाह से तौबा कर रहे हैं, इस्तग़फार कर रहे हैं, माफी मांग रहे हैं, अल्लाह सुबहानहु तआला हमें उससे ज्यादा अपनी रहमत, अपनी बख्शिश लेकर हमें और आपको माफ फरमा देगा। शर्त यह है हम और आप अल्लाह से मांगें, अल्लाह से जुड़ें, तौबा और इस्तग़फार करें। अल्लाह सुबहानहु तआला से दुआ है कि मौला हम तमाम मुसलमानों को तू अपनी रहमत में, अपने करम में खास जगह इनायत फरमा। इलाहा आलमीन, हम तमाम मुसलमानों पर अपना रहम व करम, अपनी बख्शिशें, अपनी नेमतें, अपनी नवाजिशें हमेशा हमेशा बरकरार रख। इलाहा आलमीन, हम तमाम मुसलमानों को तू अपने रहमत खास में जगह इनायत फरमा। इलाहा आलमीन, हमें कुरान पढ़ने समझने की तौफीक अता फरमा। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।